गाइज आपने कभी गौर किया है, मतलब आपने कभी ये सोचा है कि फ्रिज के ऊपर वाले हिस्से में लाइट क्यों नहीं होती? आज की इस वीडियो में मैं आपको इस पजल का आंसर देने वाला हूँ। फ्रिज के ऊपर वाले हिस्से में लाइट ना होने की 3 वजह हैं। नंबर 1, बहुत से लोग फ्रिज को छोड़कर रेफ्रिजरेटर इस्तेमाल करते हैं और इसीलिए फ्रिज बनाने वाली कंपनियां फ्रिज के ऊपर वाले हिस्से में लाइट पर ध्यान नहीं देती। नंबर 2, ऊपर वाले हिस्से में लाइट न होने की दूसरी वजह ये है कि फ्रिज का ऊपर वाला हिस्सा सबसे छोटा होता है। इसी वजह से जब हम ऊपर वाला डोर ओपन करते हैं तो सारा सामान सामने ही नजर आ जाता है। नंबर 3, फ्रिज के ऊपर वाले हिस्से में बर्फ ज्यादा जमती है, इसी वजह से लाइट पर भी बर्फ जम सकती है और वो बार बार खराब हो सकती है, इसलिए बार बार मैकेनिक को भी बुलाना पड़ सकता है। गाइस आप अपने घर में क्या इस्तेमाल करते हैं, फ्रिज या रेफ्रिजरेटर? कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं।